नमस्ते सर, एक बार फिर से आ चुके हैं एंगुलर कटिंग बेंच शो का वीडियो लेके। देखिए सर, ये यहाँ से अपना जो है वो यहाँ से क्लेम करेगा। देखा सर आपने कितना जल्दी से ये मटेरियल को काट दिया। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। नमस्ते सर, एक बार फिर से आ चुके हैं एंगुलर कटिंग बेंच शो का वीडियो लेके। देखिए सर, ये यहाँ से अपना जो है वो यहाँ से क्लेम करेगा। देखा सर आपने कितना जल्दी से ये मटेरियल को काट दिया। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच।